बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। सबसे पहले इस बाइक के इंजन की आवाज़ सुनें। इस बाइक के इंजन के अंदर से ये आवाज़ जो आ रही है ये बेसिकली टैपर्स की आवाज़ है। अब टैपर अचानक से इतनी ज़्यादा आवाज़ जो है वो क्यों करने लग जाते हैं? जब इसकी टैपर एडजस्ट ख़राब हो जाए या फिर पुश राड जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाए तो तब जो है टैपर्स जो है अचानक से ज़्यादा आवाज़ करने लग जाते हैं। तो इस चीज़ को कभी भी इग्नोर नहीं करना। अगर टैपर अचानक से ज़्यादा आवाज़ करने लग जाएँ, अगर आप किसी मैकेनिक के पास जाते हैं और उसको बोलते हैं कि टैपर आप टाइट कर दें, तो दोबारा से फिर आवाज़ आने लग जाएगी। तो जब तक आप पुश रॉड रिप्लेस नहीं करवाएंगे ये मसला ठीक नहीं होगा। और ये मसला जो है कभी कभार बहुत ज़्यादा हो जाता है जिसकी वजह से इंजन में नुकसान भी हो सकता है। तो अब हमने क्या करना है, इसके टैपट कवर को खोलना है और देखना है टैपट के अंदर फ्री प्ले कितनी ज़्यादा है। अब हमने टैपट कवर के बोल्ट्स जो हैं वो खोलने के बाद टैपट कवर को बाइक से अलग कर लेना और फिर जो है हमने पिस्टन को टॉप पोजीशन पे लेके आना है। किक की मदद से भी लेके आ सकते हैं, लेकिन बेस्ट तरीक़ेकार है मैग्नेट की मदद से लेके आना। अब इस बाइक का ये जो टैपट है बिल्कुल नॉर्मल है और ये जो टैपट है यानी इनटेक वाल जो है उसका टैपट काफ़ी सारा लूज़ है, जो कि नहीं होना चाहिए इतना। दोनों या तो लूज़ हो या तो फिर एक भी ना हो, बिल्कुल नॉर्मल हो। अगर लूज़ हो तो थोड़ा बहुत हो। ये इस बात का इंडिकेशन है कि इसका पुश रॉड जो है वो 100% डैमेज है। तो इसको हम खोलते हैं और पुश रॉड जो है वो चेक करते हैं। अब यहाँ पे आप गौर से देखें, ये जो पुश रॉड है इसके ऊपर एक नोक बन गई है जो कि होना इस तरह से चाहिए था, जैसे कि ये इसको बिल्कुल इस पुश रॉड की जैसा होना चाहिए था। जो टैपर लूज़ था वो पुश रॉड जो है आप देख सकते हैं वो ख़राब है। अगर एक ख़राब हो तो एक रिप्लेस कर सकते हैं, अगर दोनों ख़राब हो तो दोनों रिप्लेस करने चाहिए। लेकिन आपको मशवरा यही देंगे कि आप दोनों जो हैं पुश रॉड एक साथ ही रिप्लेस कर दें, क्योंकि कुछ टाइम के बाद हो सकता है दूसरा पुश रॉड जो है वो ना प्रॉब्लम करने लग जाए। तो बेहतर है कि आप दोनों पुश रॉड एक टाइम पे रिप्लेस करें। अब इनको एहतियात के साथ हमने निकाल लेना है। अगर आपको ये प्रॉब्लम है कि पुश रॉड बार बार डैमेज हो रहे हैं और आपको बार बार रिप्लेस करवाने पड़ रहे हैं, तो फिर आप क्रॉनली फान कंपनी के ये स्टील वाले जो पुश रॉड हैं ये आप डाल सकते हैं। इनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। बेसिकली ये ओल्ड मॉडल के पुश रॉड होते हैं, लेकिन ये स्टील के होते हैं, ये डैमेज नहीं होते। इनको फ़िट करना थोड़ा रिस्की होता है, आपने एहतियात के साथ फ़िट करने हैं ताकि ये इंजन के अंदर ना गिरे। अगर इंजन के अंदर गिर गया तो हो सकता है आपको हेड सिलेंडर जो है वो खोलना पड़ जाए। जब आप इनको फ़िट कर लें तो चेकिंग के लिए आपने ऊपर हाथ रखना है और इधर से किक को प्रेस करना है 1-2 मरतबा। अगर जो पुश रॉड जो हैं वो बिल्कुल प्रॉपर वर्किंग कर रहे हैं, अगर पुश रॉड इस तरह से वर्किंग कर रहे हैं तो इसका मतलब है पुश रॉड प्रॉपर फिट हो चुके हैं। अब आपने क्या करना है, पिस्टन को फिर से टॉप पोजीशन पे लेके आना है। ऐसे टॉप पोजीशन पे आ जाता है, उधर से मैग्नेट घुमा के भी आप टॉप पोजीशन पे लेके आ सकते हैं। फिर आपने टैपट पट्टी जो है उसको फिट कर देना है। टैपट पट्टी फिट करने के बाद हमने 1 बाई 1 जो है वो बोल्ट लगा देने। जब भी किसी भी बाइक का पुश रॉड न्यू डाला जाता है और पहले से ख़राब हो, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से ख़राब होना शुरू हो रहा होता है, पता नहीं चलता। अमूमन मैकेनिक जो है ऊपर से टैपर्स जो हैं वो टाइट करते रहते हैं। तो फिर होता क्या है कि जब आप पुश रॉड न्यू फिट करते हैं तो टैपट ज़्यादा टाइट होते हैं, किक में प्रेशर जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो आपने टैपट एडजस्ट जो है वो लूज़ कर लेनी है। उसके बाद पिस्टन को टॉप पोजीशन पे लेके आना है और फिर जो है टैपर्स की प्रॉपर एडजस्टमेंट करनी है 0.08 नंबर की फिलर गेज की मदद से। दोनों टैपर्स जो हैं अब हमने प्रॉपर एडजस्ट करने हैं फिलर गेज के हिसाब से। अब फिलर गेज के हिसाब से टैपट जो हैं वो बिल्कुल परफेक्ट हो चुके हैं। अब हमने टैपट कवर लगा देना है।
बाइक अल्हम्दुलिल्लाह फिट हो चुकी है। अभी इसकी किक लगा के इंजन का साउंड जो है वो चेक करते हैं। अभी इंजन जो है अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट है। पहले भी इंजन की आवाज़ आपने चेक की, अभी भी आप चेक कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ पुश रॉड ख़राब होने की वजह से इंजन के अंदर आपको ऐसे फील हो रहा था कि बहुत सारी आवाज़ें हैं, लेकिन एक पुश रॉड ख़राब होने की वजह से ही वो आवाज़ थी। अभी हमने पुश रॉड जो है वो रिप्लेस कर दिया है और टैपट भी जो हैं वो स्टैंडर्ड गेज के हिसाब से किए हैं, टैपट ज़्यादा टाइट भी नहीं किए, फिर भी आवाज़ जो है अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपकी बाइक में इस तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो आप ज़रा अच्छे तरीके से खुद भी चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।